अस्सलाम वालेकुम जी उस्ताद जी, क्या हाल चाल है? ठीक हो? से तबीयत ठीक है? जी वालेकुम अस्सलाम जी सर जी। आप उस्ताद बताएं। उस्ताद जी, ये मिस्टुबिशी लांसर जी जी मेरे जी ख्याल में आपको। 15-20 दिन पहले गड्डी इंजन होके गई है ना। गड्डी आज दोबारा क्यों आई है ना? जी बज रही है तकरीबन 1300 किलोमीटर चल गई गाड़ी। हम्म, तो अब गाड़ी वाला कह रहा है जी हमें ज़रा इंजन का साउंड और मियाँ मियाँ कर दो, यानी परफेक्ट कर दो। ये इसका टैपेट कवर क्यों खोला आपने? ये हम टैपेट कर रहे हैं ना जी टैपेट इसमें। कर रहे हैं, टैपेट आवाज़ कर रहे थे? हाँ जी, टैपडों की पहले आवाज़ बहुत ज़्यादा थी। लूज़ रखे थे आपने हाँ पहले? जी, लूज़ रखते हैं ना, जब इसका इंजन बनाते हैं तो फिर इसको लूज़ रखते हैं। ठीक हो तो गया। जब 1000 किलोमीटर गाड़ी चलती है फिर इसका ऑयल चेंज होता है, उसके बाद फिर हम इससे फिर टैपेट करते हैं। तो अब इंशाल्लाह इसको हम रेडी करके आपको फिर वीडियो सेंड करते हैं। ठीक हो गया। ये देखें गाइस, टैपेट कवर खुला हुआ है, उस्ताद ने टैपेट कर दिए। इंजन देखे कैसे क्लीन एंड वाश है।